السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو قبر مبارک ہے تمام علماء کرام کا بالاتفاق فیصلہ ہے کہ حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو قبر انور ہے وہ کعبہ اور عرش سے بھی افضل ہے۔ آٹھویں صدی ہجری سے آٹھویں صدی ہجری تک جتنے بھی علماء آئے، جتنے بھی فقہا محدثین آئے، تابعین تبع تابعین جتنے بھی لوگ آئے، تمام لوگوں نے یہی قول کیا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک جو ہے وہ کعبہ سے بھی افضل ہے اور عرش اعظم سے بھی افضل ہے۔ اور یہاں تک کہ قاضی ایاز مالکی رحمت اللہ تعالی علیہ اپنی کتاب میں لکھتے ہیں، شفا شریف جلد دو صفحہ نمبر 75 میں، کہ وہ لکھتے ہیں کہ لا خلاف ان موضع قبره افضل بقاء الارض، یعنی اس بات میں علماء کے درمیان کسی قسم کا اختلاف نہیں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر کی جگہ تمام روئے زمین سے افضل ہے۔ یہ تمام علماء کرام کا تسلسل اور تواتر کے ساتھ یہ بات متحقق ہے کہ قبر انور تمام روئے زمین پر کیا ہے، فضیلت رکھتی ہے، اور اس کا اظہار تمام علماء اور محدثین نے کیا ہے۔ لیکن آٹھویں صدی ہجری میں ابن تیمیہ جو ہے، سب سے پہلا وہ شخص ابن تیمیہ تھا جس نے قبر انور کی فضیلت کا، تمام مخلوقات سے فضیلت کا قبر انور کے انکار کیا۔ یہ صرف ابن تیمیہ ہے، اور آج تک اس کے متبعین اور اس کے گرو گنٹال کی باتوں کو لے کر آج یہی کہہ رہے ہیں کہ قبر انور تمام روئے زمین سے افضل نہیں ہے۔ جیسا کہ میں آپ کے سامنے بتا دوں کہ ابن تیمیہ نے جو انکار کیا ہے، اس سے پہلے جتنے بھی علماء اور محدثین رہے ہیں وہ تمام کے تمام اس بات کے قائل تھے کہ قبر انور جو ہے وہ تمام روئے زمین سے، جہاں پر اللہ کے رسول آرام فرما ہے، وہ تمام روئے زمین سے افضل ہے۔ ابن تیمیہ لکھتا ہے اپنی کتاب فتاوی ابن تیمیہ جلد 27 صفحہ نمبر 37 اور 38 میں، وہ یہ لکھتا ہے کہ جس مٹی میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مدفون ہیں اس کے بارے میں مجھے یہ علم نہیں کہ کسی نے اس کو مسجد حرام یعنی کعبہ اور مسجد نبوی یا مسجد اقصی سے افضل کہا ہو۔ اس نے کہا ہے، اس کو علم ہی نہیں تھا۔ اگر معلوم ہوتا تو وہ قاضی ایاز کی بات کو پڑھ لیتا۔ میں آپ کے سامنے ابھی علماء اور محدثین کی تشریح کو پیش کروں گا، لیکن میں ابھی اس کی بات کہہ رہا ہوں کہ وہ کہہ رہا ہے کہ مجھے اس بات کا علم نہیں ہے کہ اس نے یہ کہا ہے۔ اس نے آگے لکھتا ہے، البتہ قاضی ایاز نے ذکر کیا ہے کہ اس پر اجماع ہے، اور ہماری معلومات کے مطابق ان سے پہلے یہ کسی نے نہیں کہا۔ وہ ابن تیمیہ لکھتا ہے، اور اس اجماع پر کوئی دلیل نہیں ہے۔ ہاں، وہ آگے لکھتا ہے کہ ہاں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بدن تمام مساجد سے افضل ہے۔ ابن تیمیہ لکھتا ہے کہ نبی کا بدن جو ہے وہ تمام مساجد سے افضل ہے۔ جس جگہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے یا جس جگہ مدفون ہوئے، اس کا افضل ہونا لازم نہیں آتا ہے، نہ اس کا افضل ہونا لازم جس سے آپ پیدا ہوئے، کیونکہ کوئی شخص بھی اس کا قائل نہیں ہے۔ اور آگے لکھتا ہے کہ حضرت عبداللہ کا بدن انبیاء علیہ السلام کے ابدان سے افضل ہے۔ حضرت عبداللہ کا بدن جو ہے تمام انبیاء سے کیا ہے، افضل ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ زندے سے مردہ نکالتا ہے اور مردے سے زندہ۔ نوح علیہ السلام، نوح نبی کریم ہے اور ان کا بیٹا کافر تھا جو غرق کیا گیا، اور ابراہیم خلیل الرحمن ہے اور ان کا باپ آزر کافر تھا۔ حضرت ابراہیم کے باپ تاروخ تھے، اس نے کیا ہے یہاں پر غلطی کی کہ آزر ان کا باپ تھا، یہ سب سے بڑی جہالت ہے۔ اور جن عبارات کی ان تین مسجدوں پر دلالت ہے وہ مطلق ہے، اور ان میں کوئی استثناء نہیں ہے، نہ انبیاء کی قبروں کا استثناء ہے نہ صالحین کی قبروں کا۔ اور اگر قاضی ایاز کی بات حق ہو تو ہر نبی بلکہ ہر نیک آدمی کا مدفن ان مساجد سے افضل ہو جو اللہ کے گھر ہیں، اور اس طرح مخلوق کے گھر خالق کے ان گھروں سے افضل قرار پائیں گے جنہیں بلند کرنے اور ان میں اللہ کا نام لینے کی اجازت دی گئی ہے۔
अब उसने ये कह दिया है और आगे लिखता है, ये कौल दीन में बिदत है और उसूले इस्लाम के खिलाफ है। देखिए कितनी उसने अपनी जबान से इनका कौल जिक्र किया है। अब यहां पर देखिए कि शेख इब्ने तैमिया ने अपने नजरियात पर जो दलाइल कायम किए हैं ना, ये उनके दलाइल को कायम करना ये खुद एक बिदत पर मबनी है। अब जरा देखिए कि वो अल्लाह ताला के लिए जिस्मियत के कायल हैं। अल्लामा इब्ने हजर लिखते हैं कि इब्ने तैमिया ने अल्लाह ताला के लिए आसमान से नाजिल होने की हदीस बयान की, फिर मिंबर की दो सीढ़ियों से उतरकर बयान की कि मेरे उस उतरने की तरह अल्लाह ताला उतरता है। इस वजह से यह कहा गया कि इब्ने तैमिया अल्लाह ताला के लिए जिस्मियत का कायल है। अल्लामा इब्ने हजर लिख रहे हैं अद-दुररुल कामिना जिल्द 1 सफा नंबर 154 पे। उसके बाद शेख इब्ने तैमिया ने काजी अयाज का रद्द करते हुए जिस तरह अंबिया अलैहिस्सलाम की कब्रों और मसाजिद में तकाबुल बयान किया है और कहा है कि अंबिया की कब्रें अफजल हो और अल्लाह के घर मफजूल हो, उनसे इसी अकीदे तजसीम की बदबू आती, यानी यही अकीदे जिस्मियत की क्या होती है, बदबू आती है। और मैं आपको बता दूं कि जिस अकीदे की बुनियाद पर इब्ने तैमिया को कैद खाने में दाखिल किया गया था, डाला गया था, जिस अकीदे की बुनियाद पर इब्ने तैमिया को, वो यही था कि वो कैद खाने में रहा और उसी में क्या हो गया, वो मर गया, यानी कैद खाने में रहा और उसी में मर गया। उन बिदआत और बदअकीदियों का जिक्र करते हुए अल्लामा हाफिज इब्ने हजर अस्कलानी लिखते हैं कि इब्ने तैमिया ने अकीदे हमविया और वास्तिया में लिखा है, इब्ने तैमिया अकीदे हमविया और वास्तिया में लिखा है, जिसको कि अल्लामा इब्ने हजर ने अद-दुररुल कामिना के जिल्द 1 सफा नंबर 155 पे जिक्र किया है कि अल्लाह ताला के लिए हाथ पैर चेहरा पिंडली का जो जिक्र आया है वो उसकी सिफात हकीकिया है। वो कहता है हाथ भी पैर भी चेहरा भी वो सिफात हकीकिया है। ये अल्लामा इब्ने हजर बता रहे हैं कि इब्ने तैमिया का ये अकीदा है। और अल्लाह ताला अर्श पर बजाते ही मुस्तवी है, बेजाते ही मुस्तवी है, यानी बैठा हुआ है अपनी जात के साथ। इसी से कहा गया है कि उससे तहय्युज और इनकिसाम लाजिम आएगा। तो उसने कहा मैं ये नहीं जानता कि तहय्युज और इनकिसाम अजसाम के खवास हैं। इसी वजह से इब्ने तैमिया के बारे में कहा गया है कि वह अल्लाह ताला के तहय्युज और इनकिसाम का कायल है। बाज लोगों ने इब्ने तैमिया को यानी गुमराह कहा है। वो आगे लिखते हैं अल्लामा इब्ने हजर के बाज लोगों ने उनको क्या कहा है, बेदीन और गुमराह कहा है और की तरफ मंसूब किया है, क्योंकि वो कहता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मदद नहीं मांगनी चाहिए। इस कौल में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तनकीस है और आपकी ताजीम का इनकार है। और बाज लोगों ने कहा है कि इब्ने तैमिया मुनाफिक है। अद-दुररुल कामिना में अल्लामा इब्ने हजर लिख रहे हैं कि इब्ने तैमिया क्या है, मुनाफिक है, क्योंकि वो हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में कहता था कि आपने 17 मकामात पर गलतियां की है हजरत अली के बारे में और किताबुल्लाह की मुखालफत की है। वो जहां भी गए उन्होंने शिकस्त दिखाई, उन्होंने बार बार खिलाफत हासिल करने की कोशिश की और नाकाम रहे। हजरत अली के बारे में इब्ने तैमिया का नजरिया कौन पेश कर रहे हैं, अल्लामा इब्ने हजर अपनी किताब अद-दुररुल कामिना जिल्द 1 सफा नंबर 155 में। और नाकाम रहे और उनकी जंग हुकूमत के लिए थी, दीन के लिए नहीं थी। और इब्ने तैमिया ने कहा कि उस्मान माल से मोहब्बत करते थे। हजरत अबू बकर के बारे में कहा कि वो बूढ़े थे, वो नहीं जानते थे कि वो क्या कर रहे हैं। हजरत अली के बारे में कहा कि वो बचपन में इस्लाम लाए थे और बचपन का इस्लाम लाना एक कौल के मुताबिक सही नहीं होता। ये तमाम बात अल्लामा इब्ने हजर ने इब्ने तैमिया के बारे में लिखा है। और हजरत अली से बुग्ज रखना ये निफाक की अलामत है, तो लिहाजा वो मुनाफिक हुआ। तो हमने आपके सामने जो इब्ने तैमिया के इन बिदआत और फासिद अकायद का जिक्र इसलिए किया है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र अनवर की ताजीम में काजी अयाज रहमतुल्लाहि तआला अलैह ने जिस इजमाई अकीदे का जिक्र किया है उसको बिदत और खिलाफ इस्लाम कहने वाले शख्स का अपनी शरई हैसियत का तायुन किया जा सके और इस पर गौर किया जा सके कि आया इब्ने तैमिया को इस्लाम की नुमाइंदगी करने का हक है या नहीं है। और इस दरमियानी बहस के बाद हम आपको बताएंगे कि वाकई काबा और अर्श पर कब्र अनवर की फजीलत के बारे में फुकाए किराम ने क्या क्या तसरीहात किया है। पहले मैंने उसकी हकीकत बता दी, तो अब जो शख्स इब्ने तैमिया की इस कौल को मानता है तो पहले देख लें कि इब्ने तैमिया के बारे में
अल्लामा इब्ने हजर ने ऐसी बात जो लिखी है वो उनके अकायद को जाहिर किया है, और जो बंदा अपने अकायद में खुद काफिरों मुशरिक हो, मुनाफिक हो, बददीन हो, बिदाती हो, तो उनकी बात को मानना कैसे दुरुस्त होगा, कैसे दुरुस्त होगा। अब आइए नसीमुर रियाज की बात मैं आपके सामने बयान करता हूं। नसीमुर रियाज जिल्द 3 सफा नंबर 531 और 532 में बताते हैं कि काजी अयाज रहमतुल्लाही ताला अलैह ने जो शिफा शरीफ में जिक्र किया है उसकी शरह है नसीमुर रियाज। काजी अयाज रहमतुल्लाह अलैह ने जो तहरीर फरमाया है कि तमाम उलमा का इस पर इजमा है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र तमाम रुए जमीन से अफजल है, तो उसकी शरह करते हुए अल्लामा खफाजी नसीमुर रियाज में लिखते हैं, क्या लिखते हैं कि जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र अनवर सिर्फ तमाम रुए जमीन से ही अफजल नहीं, यानी सिर्फ रुए जमीन से ही अफजल नहीं, बल्कि तमाम आसमानों, अर्श और काबा से भी अफजल है, जैसा कि अल्लामा सुबकी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने नकल किया है। क्या नकल किया है कि उसकी वजह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शर्फ है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की माली कदर है। अल्लामा करानी ने कवायद में लिखा है कि फजीलत के कई असबाब होते हैं, कभी किसी चीज की जात में, कभी किसी चीज की जात में फजीलत होती है जैसा कि इल्म में है, कभी कसरत इबादत की वजह से फजीलत होती है, कभी जर्फ की वजह से फजीलत होती है, कभी मुजावरत, यानी मुजावरत का मतलब कुर्ब की वजह से फजीलत होती है, जैसा कि कुरान मजीद की जिल्द की, कुरान मजीद की वजह से फजीलत है, यानी कुरान मजीद जो हम जिल्द कर रहे हैं तो उसकी फजीलत क्या है, कुरान मजीद की वजह से है, और कभी किसी जगह मकाम, यानी किसी जगह मकाम करने की वजह से उस मकाम की फजीलत होती है, जैसा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र की फजीलत तमाम रुए जमीन पर है। लिहाजा शिफा में जो लिखा है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र सबसे अफजल है, उसका मतलब उसका इनकार जो है, इनकार की कोई वजह नहीं है, जो इनकार करते हैं वो गलत है, और ये कहना गलत है कि अफजलियत का जो मदार है वो आमाल पर हो और कब्र पर कोई अमल नहीं, इसलिए तो ये लाजिम आएगा कि सिर्फ कुरान मजीद अफजल हो और उसकी जिल्द अफजल ना हो। हालांकि कुरान मजीद जब हम रखते हैं तो उसकी जिल्द को भी हम नापाकी की हालत में नहीं सोते, तो वो अफजल होगी दूसरी किताब से, तो किस वजह से अफजल हुई, कुरान मजीद की वजह से अफजल हुई, और इस बात का बातिल होना ये बिल्कुल बदही है। अल्लामा सुबकी ने इसकी मुआफिकत में फरमाया कि इसमें इजमा है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र रुए जमीन में सबसे अफजल है, और ये जो कहा जाता है कि मक्का मदीना से अफजल है तो इससे कब्र नबी मुस्तस्ना है, मक्का मदीना से अफजल है तो इससे क्या है, कब्र नबी मुस्तस्ना है, और तमाम मुसलमानों का इस पर इजमा है कि रुए जमीन में सबसे अफजल जगह वो है जहां मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या है, आराम फरमा है। और उन्होंने यही कहा कि यही बात सच्ची है, क्योंकि जब कोई शख्स अजीम होता है तो उसके रहने की जगह भी क्या होती है, अजीम होती है। उसके बाद आगे लिखते हैं अल्लामा खफाजी रहमतुल्लाहि ताला अलैह के, अल्लामा इब्ने अब्दुल सलाम ने फरमाया कि अमल के अलावा और वजूहात से भी फजीलत होती है, यानी अमल के अलावा और दूसरे वजूहात से भी फजीलत होती है। बस नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र तमाम जगहों से अफजल है, क्योंकि आपकी कब्र पर अल्लाह ताला की रहमत, रिजवान और फरिश्तों का नुजूल होता रहता है, फरिश्तों का नुजूल होता रहता है, और इसलिए ये दलील है कि जरूर इस दलील देने की जरूरत नहीं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी कब्र में जिंदा हैं और आप वहां आमाल कर रहे हैं और आपके आमाल का बहुत ज्यादा सवाब होता है। अब ये बात सही है कि अगर हम ये मान ले कि कब्र में फी नफ्स ही कोई फजीलत नहीं है, तब भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र में रहने की वजह से उसकी फजीलत है। और अहनाफ में है कि अल्लामा सरूजी ने कहा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र फजीलत के लिए यह काफी है कि हर शख्स उस जगह दफन किया जाता है जहां की मिट्टी से उसकी पैदाइश होती है। यह बात बिल्कुल वाजे है कि जहां की मिट्टी से वो पैदा हुआ है उसी जगह उसको क्या किया जाता है, दफन किया जाता है। अल्लामा खफाजी फरमाते हैं कि मैं कहता हूं कि उससे मुराद हजरत अबू बकर और हजरत उमर की भी फजीलत साबित होती है, जिनकी कब्रें आपके कब्र के साथ
अवारिफ उल मुआरिफ में यह लिखा हुआ है कि हजरत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अजजाए बदनी जमीन की नाफ से लेकर जमीन के नाप से लिए गए और जो काबा की जगह है और वही जगह तकवीन की, उससे तमाम कायनात उसके ताबे हैं। और जब तूफान नूह आया तो वो मिट्टी बहकर मदीने में उस जगह आ गई जहां आपकी कब्र है। लेकिन ये बात ताज्जुब खेज है और बगैर नकल के साबित नहीं होगी। और इस बात की ताइद इससे होती है कि बाज रिवायत में हजरत सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र की जगह की जियारत की और ये खबर दी अन करीब आपको उस जगह दफन किया जाएगा। फिर बनी इसराइल के 400 खबर देने वाले आपकी बेअसत का इंतजार करते रहे और जब आप मबऊस हो गए तो उन्होंने नहीं पहचाना। और फनालतुल्लाह अलल काफिरीन, तो अल्लाह की लानत क्या है, काफिरों पर है। तो इस मकाम पर यह बहस की जाती है कब्र की जो जगह आपके जस्ते अजदर से बिल्कुल लगी हुई है, मुत्तसिल है, जब वो तमाम रुए जमीन से अफजल है तो उससे यह लाजिम आएगा कि बगैर किसी अख्तलाफ के मदीना मक्का से अफजल हो, क्योंकि उसी जमीन के टुकड़े का कुछ ज्यादती के साथ नाम मदीना है और खैर की ज्यादती भी खैर हुआ करती है। इसी वजह से क्या है, ये तमाम रुए जमीन से अफजल हो गई। अल्लामा कस्तलानी की बात बयान कर दूं, अल्लामा कस्तलानी अल-मवाहिबुल लदुनिया में जिल्द 2 सफा नंबर 395 और 396 में लिखते हैं कि इस बात पर इजमा है कि जमीन के जिस टुकड़े के साथ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिस्म मुत्तसिल है वो तमाम रुए जमीन हत्ता के काबा से भी अफजल है। वो दलील देते हुए आगे फरमाते हैं जैसा कि इब्ने असाकिर अल्लामा बाजी और काजी अयाज ने फरमाया है कि याद रहे कि काजी अयाज की वफात 544 हिजरी में है और इमाम इब्ने असाकिर की वफात 571 हिजरी में है और अल्लामा अबुल वलीद बाजी की वफात 494 हिजरी में है। इसलिए शेख इब्ने तैमिया जिसका जिसका वफात 728 में है उसका यह कौल कहना दुरुस्त नहीं है। उससे पहले के उलमा ने पहले ही कह दिया कि तमाम रुए जमीन से क्या है, अफजल है। तो लिहाजा हम पहले वालों की बात मानेंगे या बाद वालों की जो उनके खिलाफ आकर कर रहे हैं, तो ये खुद तो बिदती कर रहे हैं, खुद तो अपनी मुशरिकाना रवैया इख्तियार कर रहे हैं। तो अल्लामा कस्तलानी ने इन तमाम की रिवायत को जिक्र करते हुए फरमाया कि तमाम रुए जमीन हत्ता के आसमान और अल्लाह के अर्श से भी क्या है, अफजल है, क्योंकि वो मखलूक है और मखलूक में जिस तरह अल्लाह ने तमाम मखलूक में हमारे नबी को अफजल बनाया, इसी तरह जिस नबी के जिस्म से कोई भी चीज लग जाए तो उनकी वजह से वो चीज भी तमाम मखलूक से अफजल हुआ करती है। ये अल्लामा मुल्ला अली कारी मिरकात जिल्द 2 सफा नंबर 190 पे जिक्र फरमाते हैं, वो लिखते हैं कि काजी अयाज और दूसरे उलमा ने इस पर इजमा नकल किया है कि जिस जगह के साथ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिस्मे मुबारक मुत्तसिल है वो काबा से भी अफजल है और इख्तलाफ कब्र मुबारक के मासिबा में है। और आगे लिखते हैं कि इब्ने अकील हम्बली ने नकल किया है कि यह जगह अर्श से भी अफजल है और फाकहानी ने तसरी की है कि यह जगह आसमानों से अफजल है और कहा है कि जाहिर और मुतायन यह है कि तमाम रुए जमीन तमाम आसमानों से अफजल है क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जमीन पर आराम फरमा है। इसलिए भी अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम जमीन से पैदा हुए और जमीन में दफन हुए। और उसके बाद लिखते हैं कि अल्लामा नौवी ने लिखा है कि जमहूर का मौकफ यह है कि आसमान जमीन से अफजल है, यानी इस जगह के मासिवा जिसके साथ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिस्म मुत्तसिल है। यह अल्लामा नौवी का कौल। उसके बाद लिखें अल्लामा अलाई लिखते हैं, अल्लामा अलाई क्या है, अलाउद्दीन हसकफी रहमतुल्लाह ताला अलैह दुर्रे मुख्तार अला हामिशिर रो दुर्रे मुख्तार में लिखते हैं अल्लामा अलाई कि जो जगह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म के साथ मुत्तसिल हो मुतलकन अफजल है, हत्ता के काबा और अर्श से भी अफजल है। अल्लामा शामी लिखते हैं रद्दुल मुख्तार में के साहिबे लुबाब ने कहा है कि जो जगह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म मुबारक से मुत्तसिल है वो जगह तमाम रुए जमीन से अफजल है। अल्लामा मोहम्मद बिन यूसुफ सालेही शामी लिखते हैं कि अल्लामा अबुल वलीद बाजी और काजी अयाज वगैरह ने लिखा है कि जो जगह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साथ मुत्तसिल है वो काबा से भी अफजल है। अब आप बताइए कि ये तमाम उलमाए किराम ने क्या किया है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कब्र अनवर को तमाम रुए जमीन हल्ला के अर्श से अफजल है। सिर्फ एक बदबख्त शख्स है इब्ने तैमिया जिसने इनकार किया है। अब आओ मैं इसकी और कुछ दलाइल दे दूं
کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر انور کی افضلیت پر. یہ دلیل ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام چوتھے آسمان پر ہیں اور وہ اللہ کے شکر گزار بندے ہیں، کیونکہ تمام انبیاء شاکرین ہیں اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ لئن شکرتم لازیدنکم، سورہ ابراہیم آیت نمبر 7، کہ اگر تم شکر کرو گے تو میں تمہاری نعمتوں میں زیادتی کروں گا. اور اللہ تعالیٰ حضرت عیسیٰ کو زمین سے چوتھے آسمان کی بلندی پر لے گیا. اگر اس سے زیادہ بلندی اور عظمت عرش پر ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ آپ کو عرش پر لے کر جاتا، کیونکہ شکر سے نعمت میں اضافہ ہوتا ہے. لیکن اللہ تعالیٰ آپ کو زمین پر لا کر قرب قیامت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جوار میں دفن کرے گا. یعنی یہ بات ہونی چاہیے کہ جو زیادہ شکر کرتا ہے اس کی نعمت اور زیادہ، تو اگر اس سے زیادہ بڑھوتری عرش کی ہوتی. لیکن یہاں پر حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو عرش پر اللہ نہیں لے جائے گا، بلکہ چوتھے آسمان سے اتار کر کیا ہے، وہ اللہ کے نبی کے بازو میں مدفون ہوں گے. اس سے معلوم ہوا کہ قبر معلا عرش معلا سے افضل ہے. اس کے بعد قرآن مجید کا ارشاد ہے، دیکھیے، لا اقسم بحاذ البلد وانت حل بحاذ البلد، سورہ بلد آیت نمبر 1 آیت نمبر 2، میں اس شہر کی قسم صرف اس وجہ سے کھاتا ہوں کہ آپ اس شہر میں چلتے ہیں. مکہ مکرمہ کو اللہ تبارک و تعالی کی وجہ قسم بننے کی عزت اور کرامت صرف اس وجہ سے ملی کہ آپ اس شہر میں ہیں، اور جب آپ مدینہ رہ گئے تو فضیلت مدینہ کو حاصل ہوئی، جب آسمانوں پر گئے تو آسمانوں کو عزت ملی، اور عرش پر پہنچے تو عرش کو کرامت ملی، اور آپ جس جگہ آرام فرما ہے وہ جگہ سب سے افضل ہو گئی، وہ جگہ سب سے افضل ہوئی. اب رسول صلی اللہ علیہ وسلم جس جگہ مدفون ہے، خواہ اس کو بیت قرار دیں یا قبر، اس کے متعلق آپ نے فرمایا یہ جنت کے باغات میں سے ایک باغ ہے. اور اس حدیث کے حوالے سے آیا ہے کہ جنت کے بارے میں حضرت سہل بن سعد سعدی کی روایت ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک چابک کے برابر بھی جنت کی جگہ دینا، اور وما فیہا، یعنی ایک چابک کے برابر بھی جنت کی جگہ دینا، اور اس کے علاوہ دوسرا ہے وہ تمام وہ جگہ کیا ہے، افضل ہے. یعنی چھوٹی سی بھی جگہ کیا ہے وہ دوسرے سے افضل ہے. اس سے واضح ہوا کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم جس جگہ آرام فرما ہے وہ جگہ دنیا، اور اس کے علاوہ جتنی بھی چیزیں ہیں وہ تمام سے افضل ہو. پس کعبہ، بیت المقدس وغیرہ ہر جگہ سے افضل ہے وہ جگہ جہاں آپ آرام فرما ہے. تو تمام علماء اہل سنت کا اس بات پر اجماع ہے کہ وہ جگہ جو ہے تمام روئے زمین حتیٰ کہ عرش سے افضل ہے. اب یہ ایک بے وقوف پیدا ہوا 800 ہجری میں، اور اس بے وقوف نے اپنی جاہلانہ اور بدبخانہ اور منافقانہ چال چلی، اس وجہ سے اس نے کیا ہے وہ اس کا قول کیا. اس کے بعد کے علماء اہل سنت اور اس سے پہلے کے جتنے بھی علماء ہیں وہ تمام کا بالاتفاق اجماع ہے کہ وہ جگہ تمام روئے زمین سے افضل ہے. اب فیصلہ آپ کے ہاتھ میں ہے کہ جو میں نے آپ کے سامنے پیش کیا ہے اگر اس بات کو آپ کو تسلیم ہے تو ٹھیک ہے، نہیں تسلیم ہے تو فیصلہ آپ کے ہاتھ میں چھوڑتا ہوں کہ حق اور باطل کے درمیان فرق کرنا اللہ تبارک و تعالی نے جو آپ کو عقل دیا ہے تو اس عقل کے اعتبار سے کریں، ورنہ ہو سکتا ہے کہ آپ کا ایک قول آپ کو گمراہ کر دے. السلام.